अगर आपके पास Realme का फ़ोन है और उसमें आपको साउंड में प्रॉब्लम आ रही है, चाहे आपकी रिंगटोन हो, चाहे भाई आपकी मीडिया हो, मतलब आप गाने वीडियो देख रहे हैं उस पर नहीं आ रही, आपकी नोटिफिकेशन हो, कोई भी आपको भाई साउंड में प्रॉब्लम है तो कैसे ठीक कर सकते हैं, क्या क्या आपको चेक करना है, आज की वीडियो में यही हम आपको बताने वाले। तो ध्यान से देखना वीडियो को। देखो भाई, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करना है। सेटिंग्स को ओपन जब करोगे तो यहाँ पर आपको साउंड एंड वाइब्रेशन की सेटिंग दिखेगी इस तरीके से। ये देखो, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करके देखो आपको सारी सेटिंग मिल जाएंगी। अब देखो, जैसे नोटिफिकेशन की यहाँ से बंद है, रिंगटोन की बंद है, मीडिया बंद है, तो आप यहाँ से इसको देखो ऐसे आप ज़्यादा फुल कर सकते हैं इसको यहाँ से। ठीक है, तो यहाँ से आप इसको फुल कर सकते हैं, यहाँ से इसको फुल कर सकते हैं। तो ये सारी सेटिंग अगर यहाँ से बंद है तो भाई आपके जो है, ये देखिए इसको मैं यहाँ से कम करता हूँ, आपके फ़ोन में साउंड की प्रॉब्लम आएगी। तो सबसे पहले आपको यहाँ से चेक करना है। ठीक है, यहाँ से बंद होती है, कट लग जाता है। ठीक है, या फिर ये साइलेंट मोड ऑन है तो तब भी आपके फ़ोन में भाई कोई भी आवाज़ नहीं आएगी। देखो, वाइब्रेट और रिंग है, साइलेंट है। या फिर भाई ये डू नॉट डिस्टर्ब है, इसको भी अगर आप ऑन कर दोगे तो भाई तो भी आपके फ़ोन में देखो म्यूट ऑल नोटिफिकेशन अदर देन अलार्म टाइम एंड कलर नहीं, मतलब आपके फ़ोन में जो भी नोटिफिकेशन आती है वो सब यहाँ से बंद आ जाएगी अगर आप इसको ऑन करते हो। तो ये भी आपको बंद रखना है। ठीक है, ये सब चीज़ें भाई आपको चेक कर लेनी है अपने फ़ोन में आकर, तभी भाई आपकी साउंड की प्रॉब्लम ठीक होगी। ठीक है, बाकी ये रिंगटोन मैंने बताई दी। और कभी कभी भाई यहाँ से भी देखो, हम इसे यहाँ से साइलेंट मोड हो जाता है, इसको भी आपको चेक कर लेना है कि आपके फ़ोन में साउंड नहीं आ रहा, तो कभी ये सेटिंग यहाँ से ऑन तो नहीं है, तो इसको भी आपको ऑफ कर देना है। तो भाई ये सेटिंग्स हैं जिनको आप चेक कर सकते हो अपने फ़ोन में Realme में। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल पर सब्सक्राइब भी जरूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।